आपके बच्चे को बहुत खांसी रहती है, रात में बहुत ज़्यादा खांसता है, या उसके सांस में प्रॉब्लम रहती है, दवाई के अलावा आपको जो करना है, अपने जूते घर में जाने से पहले बाहर उतारें, क्योंकि हमारा जो घर है जितना डस्ट फ्री होगा उतना ही खांसी के सिम्टम्स आराम से कंट्रोल हो जाएंगे। घर में गीले पानी का पोछा लगाएं, झाड़ू बंद कर दें, एसी का प्रयोग करें, बच्चे का तकिया हर 2 महीने में चेंज करें, और उसकी बेडशीट गर्म पानी में धोएं और उसके कपड़े सारे इंडोर सुखाएं। जहाँ तक हो सके बच्चे को रात को नहलाएं और रात को ही उसे शैम्पू करें, जिससे उसके शरीर पे जो डस्ट लगी रहती है वो साफ़ हो जाए। और बच्चे के नाक के अंदर गाय का घी का प्रयोग दिन में 2 बार करें, जिससे कि डस्ट को अंदर एंट्री ना मिले।